स्वास्थ्य ही जीवन है और जीवन है तो सब काम है। इसलिए अपने स्वास्थ्य का हमेशा ध्यान रखें। हमने इस चैनल के माध्यम से प्रयास किया है कि आप तक सभी स्वास्थ्य संबंधी महत्वपूर्ण जानकारियाँ पूर्ण रूप से पहुँचें। इसके लिए हमने सभी वीडियो में अलग अलग तरह के रोगों से बचने के बारे में आपको विस्तार से जानकारी देने का प्रयास किया है और बताया है कि वे रोग क्या हैं, उन रोगों के क्या लक्षण हैं और आयुर्वेद को अपनाकर उन सभी बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है। इसलिए सभी वीडियो को ध्यान से देखें और पूरा देखें ताकि कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे छूट न जाए। आयुर्वेद के अनुसार सभी प्रकार की खांसी को दूर करने के लिए एक बहुत ही गुणकारी चूर्ण है जिसको हम शीतोपलादी चूर्ण के नाम से जानते हैं। आज हम आपको इसको घर पे ही बनाने की विधि बताएंगे। शीतोपलादी चूर्ण, इसके नाम में ही इसके कंटेंट जो है छुपे हुए हैं। सीता से सीता मिश्री 100 ग्राम की मात्रा में, जो धागे वाली मिश्री होती है। तय से तबक्षीर यानी कि वंशलोचन 50 ग्राम की मात्रा में। पै से छोटी पीपली 25 ग्राम की मात्रा में। एला यानी कि छोटी इलायची 12.5 ग्राम और दै से दालचीनी 6 ग्राम की मात्रा में। इन सब को लेकर के पीस करके चूर्ण बना लेते हैं, जिसको हम 3 से 6 ग्राम की मात्रा में दिन में 3 बार 6 से 12 ग्राम घी मिला करके और 3 ग्राम इसमें शहद मिलाना है, या हम केवल शहद के साथ इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसको हमने चाटने के लिए देना है, क्योंकि ये अगर चाटने के लिए देंगे तो बहुत ही गुणकारी साबित होता है। जब शरीर में बहुत ज़्यादा कफ बच जाता है, यानी कि जो हमारे गले में चिपक जाता है या हमारे फेफड़ों में बहुत ज़्यादा कफ जमा हो जाता है, तो हम इस शीतोपलादी चूर्ण को टंकण भस्म के साथ मिला करके देते हैं, जिसकी मात्रा 2 से 4 रत्ती टंकण भस्म मिलानी है और 3 से 6 ग्राम की मात्रा में शीतोपलादी चूर्ण मिलाना है। तो उसको दिन में 3 बार हम प्रयोग कराते हैं, तो बहुत ही गुणकारी होता है और कास को समूल नष्ट कर देता है। यह चूर्ण खांसी, श्वास, हाथ पैरों की जलन, कमजोरी, वजन न बढ़ता हो, भूख की कमी, खाने का स्वाद न महसूस होता हो, पसलियों में दर्द रहता हो, बुखार और एसिडिटी, इन सभी समस्याओं को दूर करता है। और इसका विशेष जो रोगाधिकार है वो टीबी है, जिसको हम राजक्षमा के नाम से भी जानते हैं। बच्चों में सूखा रोग हो जाने पर, जब बच्चा ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, साथ में बुखार भी आता है, खांसी सांस भी साथ रहता है, उसमें हम परवाल भस्म 1 रत्ती की मात्रा और श्रवण बसंत मालती रस आधे रत्ती से 1/4 रत्ती दिन में 2 बार, शीतोपलादी चूर्ण 1 ग्राम से 3 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ प्रयोग करवाते हैं। यह बहुत ही अच्छा रहता है।